कहाँ जा रही है तुम? यार हजारी भुद्दे से आई बात। अरे रुको रुको, मुझे भी ले चलो रास्ते में, दुकान पे कुछ पसंद करना है। क्या पसंद करना है? उई, फ्रिज के लिए नई बोतल पसंद करनी है, पुरानी हो गई हूँ। फ्रिज के लिए नई बोतल जरूरत आ रही है। कोल्ड ड्रिंक हो की नौकर पड़ी तो होंगी नहीं, स्प्राइट हो की, थम्स अप की, कोका कोला की, माज़ा की, फैंटा, माउंटेन ड्यू। ओए बस 1000 नाम क्यों गिनवा दी मुझे? भाई तो इसकी बोतल फ्रिज में नई बोतल को रखता भाई तो नाम नहीं कोल्ड ड्रिंक। हाँ सही कह रही हो तुम, लेकिन तुम जाओ, तुम्हारी सास याद कर रही है भाई, मैं तो खुद ही ले आऊंगी। हाँ भाई जबरदस्ती खर्चा करना, फ्रिज में बोतल बनाएंगी। 1000 नाम गिना दी।